अगर आप किसी बंदर की ओर पत्थर फेंकते तो उसका निशाना आपसे भी कई गुना बेहतर होगा। बंदर इंसानों से कहीं ज्यादा फुर्तीले सतर्क होते हैं। उनकी गत्य प्रक्रिया समय बेहद तेज होता है, जिससे फेंके गए पत्थर को पकड़ सकते हैं। हजारों सालों से बंदर पौधों और जमीन पर तेजी से घूमने के कारण अपने हाथों का इस्तेमाल करने में बेहद माहिर हो चुके हैं। वे भोजन खतरे को भांपने के लिए फेंके और पकड़े गए क्षमता विकसित कर चुके, जो इन्हें निशानेबाज बना देता है। इसलिए अगर कोई भी इंसान गलती से बंदर की ओर पत्थर फेंक दे तो हो सकता है कि उसका निशाना चूक जाए, लेकिन बंदर का निशान शायद ही कभी चूकेगा। तो अगली बार बंदर के पास ऐसी हरकत करने से पहले सोच लीजिए।